ଅଳ୍ପ ସମୟ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବାକ୍ୟକୁ ଧ୍ୟାନ କରିବା, ସମୟ ଅଧିକ ହେଇଛି, ହୁଏତ ମୁଁ ବହୁତ ଶୀଘ୍ର ଶେଷ କରିବି। ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦାସଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କମସେ କମ 10-15 ମିନିଟ ସମୟ ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଦେବା ଆମେମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବାକ୍ୟ ନିମନ୍ତେ, ଯେହେତୁ ଜଣେ ଆତ୍ମିକ ଦାସ ଅଟନ୍ତି, ଏତେ ଦୂରରୁ ଆସିଛନ୍ତି, ଆଜି ଆମମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଅଛନ୍ତି, ତାହା ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଉତ୍ତମ ଅଭିଷେକ ଅଟେ। ପ୍ରିୟବନ୍ଧ, ତା ସହିତ ଗୀତ ସଂହିତା 32 ଅଧ୍ୟାୟ 8-9 ପଦକୁ ଆମେମାନେ ପାଠ କରିବା। ଗୀତ ସଂହିତା 32 ଅଧ୍ୟାୟ ଦମନ କରିବା ପାଇଁ ବାଘ ଓ ଲଗାମ ଦେବାର ଆବଶ୍ୟକ, ନହେଲେ ସେମାନେ ତୁମ୍ଭ କତିକି ଆସିବେ ନାହିଁ। ଦେଖୁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧ, ବିଗତ ରବିବାର ଦିନରେ ଆରାଧନା ସମୟରେ ଆମମାନେ ଏ 32 ଅଧ୍ୟାୟର ଗୋଟିଏ ପଦକୁ 4 ପଦକୁ ଆମେମାନେ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲା। ତ ଆଜି ଦିନରେ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧ, ମୁଁ ଏଇ ଗୀତ ସଂହିତାର ଅଧିକ କିଛି କହିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଚାହୁଁନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଏ 32 ଅଧ୍ୟାୟର 8-9 ପଦକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେମାନେ ପଢୁଅଛୁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧ, ତୁମ୍ଭେମାନେ ବୁଦ୍ଧିହୀନ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭଳିଆ ତୁମ୍ଭେମାନେ ହୁଅ ନାହିଁ। ହାଲେଲୁୟା। ଆମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାକ୍ୟରେ ପ୍ରଭୁ କହନ୍ତି ଯେ ତୁମ୍ଭେମାନେ ବୁଦ୍ଧିହୀନ ଲୋକ ଭଳିଆ ତୁମ୍ଭେମାନେ ଜୀବନ କାଟ ନାହିଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମ୍ଭେମାନେ ବହୁଳ ଫଳ ଫଳିବାର ଅଛି, ତୁମ୍ଭେମାନେ ବହୁଳ ଆଶୀର୍ବାଦ ତୁମ୍ଭେମାନେ ଆଗକୁ ବଢିବାର ଅଛି। ଏହା ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟଟା ଆମ୍ଭମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ପ୍ରିୟବଧ। ଏହି ସମୟରେ ଆମ୍ଭମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ପ୍ରଭୁ ଚାହାନ୍ତି ଯେ ତୁମ୍ଭେମାନେ ବହୁଳ ଫଳ ଫଳିବାର ଅଛି, କିନ୍ତୁ ତୁମ୍ଭେମାନେ ବୁଦ୍ଧିହୀନ ଜୀବନରେ ତୁମ୍ଭେମାନେ ରୁହ ନାହିଁ ବା ଅଜ୍ଞାନୀ ଭାବରେ ତୁମ୍ଭେମାନେ ଚାଲ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ଆଜି ଦିନରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେମାନେ ଦେଖୁ ମଣ୍ଡଳରେ ହେଇପାରିବା, ଜଗତକୁ ଯେତେବେଳେ ଦେଖୁ, ଅନେକ ଲୋକ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ବୁଦ୍ଧିହୀନ ବା ଅଜ୍ଞାନତା ଦ୍ଵାରା ଅନେକ ପ୍ରକାର ପଥଭ୍ରଷ୍ଟ ହେଇକି ଅନେକ ପ୍ରକାର ମନ୍ଦତା ମଧ୍ୟକୁ ଚାଲିଯାଆନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ବାଇବେଲରେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଯୌନ ଲିଖିତ ସୁସମାଚାର 15 ଅଧ୍ୟାୟ 1 ପଦକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେମାନେ ପାଠ କରିବା, ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଏକ ବହୁତ ଉତ୍ତମ ବିଷୟ ବ୍ୟତିକ୍ରମ ନ କରୁ। କିନ୍ତୁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଯେଉଁ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ସ୍ଥାନରେ ଦେଇଛନ୍ତି, ଏକ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଅଟେ। ଏ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ କାଲବରୀ କ୍ରୁଶରେ ସମର୍ପିତ ହେବାର ସେଇ ସପ୍ତାହ ମଧ୍ୟରେ ବା 2-3 ଦିନ ପୂର୍ବରୁ ଦେଇଥିବା ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତ ଅଟେ। ଏ ଦୃଷ୍ଟାନ୍ତରେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ କହୁଅଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷା ଲତା ଅଟେ। ହାଲେଲୁୟା। ମୁଁ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷା ଲତା ଅଟେ। କାହିଁକି କହିଲେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧୁ, ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଲଗେଇଲେ ଜାଗାରେ, ଯେହୁଦୀ ମାନେ ଏ ମୁଁ ଲଗେଇବାକୁ ସେମାନେ ବାରଣ କରୁଥିଲେ ବା ବିରୋଧ କରୁଥିଲେ। କାହିଁକି ନା ପିତା ଈଶ୍ୱର ମୁଁ କହିକି ପୁରାତନ ନିୟମରେ କହୁଥିଲେ ସେ, କିନ୍ତୁ ପିତା ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ସ୍ଥାନ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ନେଇଛନ୍ତି କହିକି, ଇଏ ତ ସେ ତାଙ୍କର ପୁତ୍ର ନୁହେଁ ବା ତାହାଙ୍କର ଅଧିକାର ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ଅଧିକାର ନଉଛି କହିକି ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଯୀଶୁଙ୍କ ଉପରେ ଅନେକ ପ୍ରକାର ସେମାନେ ବିରୋଧ ମନୋଭାବ ଜାତ କରୁଥିଲେ ଯିହୁଦୀ ମାନେ। ତ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଜାଗାରେ କହୁଛନ୍ତି, ମୁଁ ଜଣେ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଅଟେ। ହାଲେଲୁୟା। ମୁଁ ଏକ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଅଟେ। ଯଦି ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ମୋ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଯଦି କହିଲେ, ତାହେଲେ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ନ ହୋଇଥିବା ବି କିଛି ଥାଇପାରେ କି ନୁହେଁ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ? ନେଗେଟିଭ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବାର ଅଛି। ଯଦି ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ମୁଁ ହିଁ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଯଦି କହିଲେ, ତାହେଲେ ପ୍ରକୃତ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ନ ହେଇକି ଥିବା କିଛି ଲୋକ ବି ଥାଇପାରନ୍ତି। ଏଇ ବିଷୟକୁ ଆମେ ମାନେ ଜାଣିବାର ଅଛି ପ୍ରିୟବନ୍ଧ। ଏଇ ବାକ୍ୟର ମୁଁ କିଛି ଅଂଶକୁ ଆଜି ଗୁପ୍ତ ଭାବରେ ଶେଷ କରିବି। ମୁଁ ବହୁତ କିଛି 12-13 ପଏଣ୍ଟ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରଖିଥିଲି ଆଜି ଦିନରେ, କିନ୍ତୁ 12-13 ତ ମୁଁ କେବେ କହିପାରେ ନା, କିନ୍ତୁ ତା ଭିତରେ ଗୋଟିଏ ବା 2 ମାତ୍ର ଆମେମାନେ ଶୁଣିବା ଆଜି ଦିନରେ। ଦେଖ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ, ପ୍ରକୃତ ମୁଁ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଯେତେବେଳେ କହିଲେ, ଆମେ କେବେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ତାହାଙ୍କର ଶାଖା ଆମେମାନେ ହେଇପାରିବା ବା କେବେ ତାହାଙ୍କର ପ୍ରକୃତ ତାଙ୍କ ସହିତ ଜଡିତ ହେଇପାରିବା କହିଲେ, ଯଦି ଆମେମାନେ ପାପରେ ଅଛୁ, ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କଲେ ଆମେମାନେ, ତାହେଲେ ଆମେମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଗୋଟେ ଗୋଟେ ସନ୍ତାନ ଆମେମାନେ ହେଇଯିବା। ପ୍ରଭୁଙ୍କର ସନ୍ତାନ ହେବା ପାଇଁ ଅତି ସହଜ ଅଟେ। ମନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିବା ଦ୍ଵାରା
आम्भे माने पुरातन पाप को परित्याग करिबा द्वारा आम्भे माने प्रभु को सहित जड़ित आम्भे माने हि परिबा बा ताहांकर संतान आम्भे माने हि परिबा किंतु ताहांकर शिष्य कि रहिबा पहले एते सहज नहे कारण कौन कहले प्रिय बंधु आम्भे माने प्रचुर फल फलिबार अछि बाइबल कहिया एई जगार आम्भे मानकु जदि आम्भे प्रचुरतारे फल फलिबा पहले आम्भे माने संतान हेबा द्वारा प्रचुर फली पारिबा नाही शिष्य जेउ माने हेई पारिबे से माने प्रचुर फली पारिबे शिष्य हेबा पहले प्रिय बंधु गोटी दिन आम्भे माने शिष्य हेई पारिबा नाही शिष्य कहिले प्रिय बंधु प्रतिदिन आम्भे माने प्रभुक वाक्य रे चलिले जे ताकर शिष्य आम्भे माने हेई पारिबा हालेलुया प्रतिदिन चलिबार अछि प्रभुक वाक्य रे आम्भे माने प्रतिदिन प्रभुक पाए को उत्तम जीवन आम्भे माने काटिबार अछि तेबे जे आम्भे माने ताहांकर शिष्य आम्भे माने हेई पारिबा तो देखु प्रिय बंधु आम्भे माने प्रकृत रे जदि एई जगार येशु ख्रीष्ट कहिले जे मो जणे प्रकृत द्राक्षलता अटे ताहाले द्राक्षलता नहैतिबा किछि लोकक विषय प्रथमे आलोचना करिबा जे दिनरे जदि द्राक्षलता कहिले जेहुदी माने काहाकु आलोचना करथले जे एई जे येशु ख्रीष्ट निजक के जे दर्शले जगार द्राक्षलता काहाकु नाम दिया जितला बाइबल रे द्राक्षलता कहिके कहाँ को डका जाउथिला बाइबल रे जदि हम आलोचना करिबा प्रिय बंधु छटी पुस्तक रे द्राक्षलता विषय लेखा जाय गीत संगीत रे लेखा जाय जिरेमिया लेखा जाय जिसाय लेखा जाय हबक्कुक रे लेखा जाय प्रिय बंधु जिहिजिक रे मत लेखा जाय एक प्रकार छटी पुस्तक रे जोटा के द्राक्षलता विषय रे बहुल भाव रे वर्णना करा जाय छि ए छटी पुस्तक मध्ये रे इस्राएल लोक मान को द्राक्षलता सहित तुलना करा जाय छि हालेलुया इस्राएल लोक मान को नाम होचे द्राक्षलता किंतु एई जगह रे प्रभु येशु ख्रीष्ट को ओचंति जे मो सेम प्रकार द्राक्षलता नहे मो प्रकृत द्राक्षलता टे वर्तमान मते सेमान को सहित तुमे तुलना करि पारिबो नाही मो सेमान को मध्ये तो व्यक्ति नहे सेमान को स्वभाव तो व्यक्ति नहे मो ही प्रकृत द्राक्षलता अटे जोटे इस्राएल लोक मान को द्राक्षलता नामकरण करा गला इस्राएल लोक माने सही द्राक्षलता स्वभाव रे नथिबारो आज मते ही द्राक्षलता हबा को पड़ी लाजे दिन रे ताले देखिबा कि प्रिय बंधु दुईटी बा तीनटी रेफरेंस मु देबी आपण मान को जोटे इस्राएल लोक मान को द्राक्षलता नामकरण करा गला किंतु ता पर पर जते लंबे मन देखिबा इस्राएल लोक मान को सही सदा प्रभु कहचंदे तुंबे वर्तमान से द्राक्षलता रो योग्यता तुंबे नहा कहि कि तार कारण कोन काहेकि समान से योग्यता नहांती द्राक्षलता हबा पहले को गुण आवश्यकता चंब मान को द्राक्षलता सहित प्रबंध जड़ित हबा पहले तार शाखा बा पहले प्रचुर फल फलिबा पहले आम थारे कोन आवश्यकता अछि आज कृत भाव रे किछ आलोचना करिबा प्रबंध असत मो प्रथम विषय को अपन मान को दर्शेबा पे जाने जे गीत संगीत का मे माने प्रथमे जीवन गीत संगीत 80 अध्याय रो 8 पद तुम्बे विश्वर रो गोटिए द्राक्षलता आणिलो तुम्बे गोष्ठ्य मन को तोड़ी देई ताहा ग्रहण कलो हालेलुया देखो प्रिय बंधु मु कहिबा पे जहां पण बार का जे दिन रे जदी प्रचुर फळिबा अर्थ कोन प्रथमे आमे जानिबार अछि आज दिन रे गुटे द्राक्षलता सहित जड़ित हेले प्रचुर फळिबा अर्थ अनेक समय आम भावित जे आम मान वृद्धि प्राप्त भाग आम आशीर्वाद को लेकिन आम मैंने भावित जे प्रचुरतार तुलना को आम तुलना कर चाहिए बंधु जदि मन कर मंडली जदि वृद्धि पाइला ताले बहुल फल फल आम मैंने कही पारा एतिक मैंने संतुष्ट हमें जदि जन सेवा कार्य करो अछंती जदि अत्यधिक आत्मा जदि लाभ कले ताहाले एहा नहे जे से प्रचुर रीति रे फल फल चली कहबा निमते काहे कि कोले प्रिय बंधु बाइबल रे जुनुस नामक जन व्यक्ति को हमें माने देखो जुनुस प्रिय बंधु गुटी दिन रे वाक्य प्रचार करबा द्वारा 120,000 लोक प्रभु थारे समर्पित हेले हालेलुया किंतु प्रिय बंधु सेही बाइबल रे जिरेमिया को देखो हमें माने एक महान भाववादी बा भाववाणी प्रचारक बाइबल लिखा जाए किंतु जिरेमिया प्रिय बंधु 40 वर्ष पर्यंत वाक्य प्रचार कले किंतु गोटी आत्मा भी लाभ हो पाले ना ताहा कहे कि प्रिय बंधु जिरेमिया कौन एक फलवंत व्यक्ति नुहंती कि
जुनुष मात्र सेवा करिबा द्वारा आत्मलाभ करिबा द्वारा मात्र जुनुष को मात्र में कहि परिबा जे से एक फलवंत बा एक उत्तम व्यक्ति में माने कहि परिबा कि बा वृद्धि पाइतवा व्यक्ति कहि परिबा कि बा वृद्धि पाइतवा दास कहि परिबा कि ए प्रकार इतरे बडीबा मात्र को निहप्रिय बंध्य यदि मन करतु जने धन रे वृद्धि यदि पाइला से उत्तम प्रचुर फल पड़ला बे माने कहि परिबा कि आज दिन रे प्रभु शिष्य मान प्रिय बंध से गरीब अवस्था मृत्यु बरण करगत तो फल फली ना फलवंत जीवन नुह कि धनवान को मात्र में फलवंत जीवन कह आशीर्वाद पाई कह शिष्य मान कि धन रोजगार करना मृत्यु बरण कर जगत आम फलवंत जीवन जदि ना कह उत्तम नुह प्रिय बंध कहीं कहले प्रिय बंध इटाली देश जन व्यक्ति प्रिय बंध के प्रभु सेवा कार्य करने जाते 42 वर्ष पूर्व इटाली जो के सेवा कार्य करने जाते 6 मास पर्यंत केनिया भाषा को शिक्षा लाभ कले 6 मास शिक्षा लाभ कला प्रिय बंध से व्यक्ति गोटे दिन सेवा कार्य निज गृह बाहर को आसिले बाहर को आसिक प्रिय बंध पुनर्बार गृह को फेरिले ना प्रथम दिन रही सेवा पे जाइथिले सेवा कार्य करिकि निज गृह को फेरि नहंती जो लोक मान को मध्य सेवा कार्य कले सही लोक मान ही तहां को बध कले तहां को काटिले तहां को मांस कले से माने खाइ देले तांकर गुटे मात्र झियो थिला तांकर स्त्री सही समग्र 29 वर्ष वयस थिले तांकर स्त्री पुनर्बार आउतरे प्रेबद इटाली देश को फेरि आसिले आसला पर 6 वर्ष पर पुनर्बार तहां करुदर उठे वच्छ सदा प्रभु देले जो जगह तुम्हारा स्वामी रो विनाश हैला जो जगह को जाई तुम्हारा स्वामी फेरि नहंती तुम्हें पुनर्बार सही जगह को जाई सेवा कार्य कर कहले प्रभु का आत्मा पुनर्बार आउथरे केन्या को से फेरिले तहां को सही समय 6 वर्ष रो झो को देके फेरिले आसी कि पुनर्बार केन्या रे प्रभु को सेवा कार्य कर अछंती किछि आत्मा लाभ कले सही स्थान रे किछि वयस्क लोक माने कहले जे वर्तमान तुम्हें जुवा अवस्था अच वर्तमान 35 वर्ष वयस्क अटंती से 6 वर्ष गोटे झील अच्छी भणी तुम्हार तुम्हें यही प्रकार रहा उत्तम नुहे वर्तमान तुम्हें बहित हवा उत्तम कहले प्रभु प्रार्थना कले प्रभु गोटे व्यक्ति को दर्शेले और से व्यक्ति को पुनर्वास से भणी बहुत कले गोटे स्वामी को प्रथम बहुत कले प्रियबंध 6 मास पर्यंत सहित रही प्रियबंध सेवा कार्य पाई गोटे दिन सन्ध्या समय फेरी आसिले ना बार्ता आसा मृत्यु बार्ता आसा बर्तमान द्वितीय बहुत हेल्ला से भाणी द्वितीय बहुत कि किसी मास बीती ना प्रियबंध शरीर गोटे रोग आक्रांत है रोग कौन चिकित्सा जो करते कैंसर रोग से आक्रांत अटंती कैंसर रोग में बर्तमान द्वितीय स्वामी प्रिय पीड़ित अटंती दीर्घ 2 वर्ष काल पर्यंत अनेक कष्ट ताड़ना निंदा अपमान मध्यरे ए भणीकर जीवन चलिला प्रिय बंध्य अनेक लोक हसिले देखिकी ताहांको अनेक लोक अपमान कले शेष को नीचे मध्य प्रभु ठार गोटे प्रश्न कले प्रभु प्रथम विवाह होती प्रभु तुम सेवा प्रभु जाते सेवा कार्य करने से फेरी नहांती वस्त्र मात्र देखने प्रभु बर्तमान द्वितीय विवाह द्वितीय स्वामी बर्तमान कैंसर रोग मृत्युवरण कर सारी 2 वर्ष काल पर्यंत तार सेवा कले दुख को देखिली ताड़ना को देखिली यहाँ कौन मत दे प्रभु कह प्रश्न कले यार अर्थ प्रिय बंध फलवंत जीवन नुहे कि कष्ट जीवन आसला अर्थ से फलवंत जीवन नुहे कि प्रिय बंध समस्या पीड़ित रहा द्वारा यह आशीर्वाद जनक जीवन नुहे कि आज अनेक आम मान विश्वास मान भर गोटे धारणा अच्छी दिन कु दिन वृद्धि पाई आशीर्वाद अटे दिन कु दिन लेवल परिवर्तन आशीर्वाद भावना अटे दिन कु दिन आम मान सुरक्षित रही आशीर्वाद जनक मैंने भावु किंतु मो कहिबा पे चाहे जे दिन रे ए आशीर्वाद अनेक को जीवन अनेक प्रकार इतिहास प्रिय बंध अनेक भावंत प्रिय बंध दीर्घ काल पर्यंत आरोग्यदायक जीवन काटिले जाए ए आशीर्वाद जनक जीवन अटे मो ताहा को मध्य सहयोग न प्रिय बंध ए सब मो खराब कहू ना प्रिय बुझंत आपण माने भल ध्यान रो सहित सुनंत मो कोन कहिबा पे चाहु अछि आपण माने भल रे बुझंत आज दिन रे मो कहिबार उद्देश्य प्रिय बंध जदि आंबे माने जदि किछि कार्य कला ताहा फलवंत मात्र रहे जदि आंबे माने धन रोजगार करि पारेला ताहा आशीर्वाद
ଆଶୀର୍ବାଦ ନୁହେଁ ଆମ୍ଭେମାନେ ଆରୋଗ୍ୟରେ ରହିଲା ତାହା ମାତ୍ର ନୁହେଁ ଯେ ଆମେ ଆଶୀର୍ବାଦ ପାଇଛୁ କହିବା ପାଇଁ ବାଇବେଲ କହିଲେ ମଧ୍ୟ तुम्हें माने ज्ञान एवं बुद्धि सहित बुद्धि प्राप्त हमारे अच्छी कहले एवं मात्र नए ये जगह जीशु ख्रीष्ट निजे कहते जे मो जड़े प्रकृत द्राक्षलता अटे तुम्हें माने मध्य प्रचुर फलिबार अच्छी द्राक्षलता इज्राएल लोक मान नामकरण कर प्रथम आम्भे मैंने गीत संहिता अशी अध्याय आठ पद को पाठ करें जोटा कि शेष लेखा जाए आउ थे पढ़वा से वाक्य को तुमको मो मिशन रु का आमेन हालेलुया आतर को पढिबो तुम्बे ताहा सम्मुख रे स्थान प्रस्तुत बलो तहिरे ताहा मद्वगुण होई देश जाक व्यापी गला आ टिके तळ को ताहार छाया रे पर्वत गण आवृत हेले ओ ताहार शाखा सब परमेश्वर को एरोस वृक्ष तुल्य हेले बस बस टिके हालेलुया देखो प्रिय प्रकृत में प्रथम जिते मिश्र देश इज्राएल लोक मान सदा प्रभु नहीं के आसिले दुग्ध बहु प्रभावित मध्य को बहुत भल थे बहुत वृद्धि पाइले विस्तार पाइले बहुत गुंफा भाया वृद्धि पाइले वाक्य लेखा जाए जगार आरंभ देखो परिचय बहुत भल अच्छे प्रिय बंधु द्राक्षलता परिचय जो प्रकार दि जाए प्रकार बहुत वृद्धि पाइले बहुत दूर पर्यत समुद्र पर्यत व्यापी गला प्रेबंध पहाड़ उच्चता उच्च को बढ़ी गला मात्र में बहुत मजबूती सहित वृद्धि पाइला यह प्रभु वाक्य कह प्रेबंध प्रथम इज्राएल द्राक्षलतार परिचय बहुत भल अच्छे इज्राएल लोक मान किंतु पर देखा से स्थिति को गले जे प्रभु जीशु ख्रीष्ट कहते प्रकृत द्राक्षलता मुहि अटे इज्राएल लोक नहंती कहीं कहे मैंने जाणवा जो दिन आज मंडली कौन शिखे वाक्य द्वारा आम्भे मैंने कौन शिखापी अपेक्षा करवा स्थान मुझे आज दिन में प्रकृत द्राक्षलता बाइबल कौन शिक्षा दी मान आज दिन में प्रकृत द्राक्षलता भाव द्राक्षलता गोटे शाखा निम्ते प्रचुर फल पड़ा निम्ते कौन आवश्यकता चंप मानकर आज दिन में यह विषय को शिक्षा लाभ करवा आज दिन में तो से द्वितीय विषय को मुझे कह देख जिर्मीय दुई अध्याय एक पद को देखा प्रथम गीत संगीत देखा द्राक्षलता इज्राएल लोक मैं आरंभ बहुत भल अच्छी परिचय बहुत भल अच्छी प्रेबंध कि बर्तमान द्वितीय विषय को जीर्णीय दि अध्याय एक पद को पढ़वा रोपित कर किंतु वर्तमान तुम्हें से प्रकृत द्राक्षलता है कि तुम्हें रही लो नहीं तुम्हें गोटे विकृत जोटा कि उपकृत नुह से द्राक्षलता सदृश तुम्हें बर्तमान प्रथम गीत संगीत देखला तुम्हें माने मिशन जिते बड़े आणिक तुमको रोपण करागला तुम्हें बहुत वृद्धि पाइल बहुत स्थान को गल कि बर्तमान द्वितीय जगह से प्रभु कहते तुम्हें प्रथम उत्तम बीज को आनी तुम्हें कौन सी मिश्रित स्थान तुमको अणा जाए ना कौन सी गोटे मिश्रित गचर तुमको अणा जाए ना प्रकृत मोठार तुम मान को दि जाइए तुमको किंतु वर्तमान तुम्हें से प्रकृत द्राक्षलता स्वभाव तुम्हें ना बर्तमान प्रकृत द्राक्षलता भाया तुम्हारे क्रिया ना बर्तमान प्रकृत द्राक्षलता जो प्रकार रही कथा से प्रकार तुम्हें वृद्धि प्राप्त हो ना बर्तमान के दुखदायक विषय प्रेम्य जो प्रकार इतने द्राक्षलता रहा कथा जो प्रकार फल अपेक्षा करवा कथा से ही फल बर्तमान मंडल हो पार विश्वास ना बर्तमान समय आज आम मान पाखे प्रकृत में जो फल मैंने फलवा कथा जो फल निम्ते प्रभु आम को रोपण कर जो फल निम्ते शाखा भाव आम मान जड़ित कर दिन आज से ही फल अच्छी आम मान पाखे जितने प्रियबद्ध जीर्मी से कहले जोटा कि प्रियबद्ध तुम्हें बहुत संपूर्ण डिस्ट्रॉय हो गल तुम विनाश हो गल तुम्हें जो जो उद्देश्य नहीं तुमको रोपित करागला जो फल निम्ते तुमको रोपित करागला आज बर्तमान तुम ठारे से ही फल ना हालेलुया तो कौन अच्छी प्रियबद्ध इज्राएल लोक कौन फल फल से
ଦେଖନ୍ତୁ ଆସିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯିଶା ପୁସ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ଅଧ୍ୟାୟକୁ ଆସିବା ମାନେ ଯିଶା ପୁସ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ଅଧ୍ୟାୟ ପ୍ରଥମ ପଦରୁ କିଛି ଅଂଶ ମାନେ ପଢି ଚାଲିବା ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନଙ୍କରେ ସବୁ କିଛି ଥିଲା କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କଠାରେ ଥିବା
ଯୋଉଟା ଖରାପ ପଡ କଣ ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ ସଦାପ୍ରଭୁ କଣ ଚାହିଁ ଇସ୍ରାଏଲ କଠାର ସେହି ପଦର ଦେଖ ସାତ ପଦକୁ ପଢ଼ିଲେ ଜାଣିବା ଆମେ ମାନେ ଯେ ସଦାପ୍ରଭୁ କଣ ଚାହାନ୍ତି ଆମ ମାନଙ୍କର ଆଜି ଦିନରେ ଯେହେତୁ ଇସ୍ରାଏଲ ବଂଶ ସୈନ୍ୟାଧିପତି ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦ୍ରାକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ର ଓ ଜିହୁଦାର ଲୋକେ ତାହାଙ୍କର ମନୋରମ ଚାରା ସେ ନ୍ୟାୟ ଅପେକ୍ଷା କଲେ ମାତ୍ର ଦେଖ ଉପଦ୍ରବ ଧାର୍ମିକତା ଅପେକ୍ଷା କଲେ ମାତ୍ର ଦେଖ କ୍ରନ୍ଦନ ଆମେନ୍ ହାଲେଲୁୟା ଦେଖନ୍ତୁ ସଦାପ୍ରଭୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକଙ୍କ ଠାରେ କଣ ଅପେକ୍ଷା କଲେ ପ୍ରିୟ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକଙ୍କ ଠାରୁ ଉତ୍ତମ ଫଳ ଭାବରେ କଣ ଦେଖିବା ଆମେ ଅପେକ୍ଷା କଲେ ସଦାପ୍ରଭୁ ଯଦି ଦେଖିବା ନ୍ୟାୟକୁ ଅପେକ୍ଷା କଲେ କିନ୍ତୁ ବଳାତ୍କାରକୁ ମୁଁ ଦେଖିଲି ସେମାନଙ୍କ ଠାରେ ଏବଂ ଧାର୍ମିକତାକୁ ଅପେକ୍ଷା କଲି ରୋଦନ ମୁଁ ଦେଖିଲି ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଆଜି ସଦାପ୍ରଭୁ କଣ ଚାହାନ୍ତି ପ୍ରତ୍ୟେକଙ୍କ ଠାରୁ ପ୍ରିୟବନ୍ଧୁ ନ୍ୟାୟଯୁକ୍ତ ଜୀବନ ଏବଂ ଧାର୍ମିକ ଜୀବନ ସଦାପ୍ରଭୁ ଚାହାନ୍ତି ଆଜି ବିଶ୍ୱାସୀ ମାନଙ୍କ ଠାରେ ଏହାକୁ ଫଳ ପଡିବାକୁ ସୂଚନା ଦିଅ ପ୍ରିୟବନ୍ଧୁ ଆଜି ନ୍ୟାୟରେ ଚାଲୁଛନ୍ତି ମାନେ ଧାର୍ମିକତାର ଜୀବନ ଅଛି କି ଆମମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ଆଜି ଦିନରେ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକଙ୍କର ସେହି ପ୍ରକାର ସ୍ୱଭାବ ନଥିଲା ପ୍ରିୟବନ୍ଧୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ କଣ ଫଳିଲେ ଯଦି ପ୍ରଶ୍ନ କରିବେ ଆପଣମାନେ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ପାଞ୍ଚ ପ୍ରକାର ଭୁଲର ଫଳ ପଡିଛନ୍ତି ତଳକୁ ସଦାପ୍ରଭୁ ନିଜେ କହିଲେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧୁ ଭୟାନକ ଫଳ ସେମାନେ ପଡିଲେ ଭୟାନକ କ୍ରିୟା ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଅଛି ସେମାନେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ସନ୍ତାନ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକ ଅଟନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ବିଶ୍ୱ ଦେଶ ପ୍ରଭୁ କାଢିକି ଆଣିଲେ ତୁମେ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ସଦୃଶ ରୁହ ପ୍ରଚୁର ଫଳ ଅନେକଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଖାଦ୍ୟଯୁକ୍ତ ତୁମେ ହେଲ କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ସେ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ସଦୃଶ ନାହାନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଦ୍ରାକ୍ଷା ଫଳ ଫଳିବା କଥା ପ୍ରିୟବନ୍ଧ କିନ୍ତୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେହି ପ୍ରକାର ଖାଦ୍ୟଯୁକ୍ତ ଦ୍ରାକ୍ଷା ଫଳ ନାହିଁ ସେମାନଙ୍କ ଠାରେ ଅରଣ୍ୟ ଫଳ ଅଛି ସେମାନଙ୍କ ଠାରେ ଯୋଉଟା ଖାରୁଆ ଫଳ ଯୋଉଟା ଖାଇବା ପାଇଁ ରୁଚି ନୁହେଁ ସେହି ପ୍ରକାର ଫଳ ସେମାନେ ଖାଉଅଛନ୍ତି ବା ସେ ପ୍ରକାର ଫଳ ସେମାନେ ଫଳୁଛନ୍ତି ବାଇବେଲ କହେ କିନ୍ତୁ ସଦାପ୍ରଭୁ ଅପେକ୍ଷା କଲେ ବ୍ୟବସ୍ଥାଙ୍କ ଠାରେ ନ୍ୟାୟ ଏବଂ ଧାର୍ମିକତା ତାଙ୍କ ଠାରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁଲେ ଆଜି ମଣ୍ଡଳୀରେ ସଦାପ୍ରଭୁ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ନ୍ୟାୟବାନ ଏବଂ ଧାର୍ମିକ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ପ୍ରଭୁ ଖୋଜନ୍ତି ଆଜି ଦିନରେ ଏହି ପ୍ରକାର ଲୋକ ଏହି ପ୍ରଚୁର ଫଳ ଫଳିବାର ସଦୃଶ୍ୟ ଆଜି ଦିନରେ ଆଜି ଧନକୁ ଦେଖିବା ଦ୍ଵାରା ଆରୋଗ୍ୟକୁ ଦେଖିବା ଦ୍ଵାରା ଆମ୍ଭମାନଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଦେଖିବା ଦ୍ଵାରା ଆମ୍ଭେମାନେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ପ୍ରଚୁର ଫଳ ଫଳିବା ବ୍ୟକ୍ତି ଯଦି ଭାବୁଛି ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ବାଇବେଲ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ କହେ ସଦାପ୍ରଭୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ସେ ସବୁ କିଛି ଥିଲା କିନ୍ତୁ ନ୍ୟାୟ ଏବଂ ଧାର୍ମିକତା ନଥିଲା ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଆଜି ନ୍ୟାୟ ଧାର୍ମିକତା କହିଲେ କଣ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଯଦି ନ୍ୟାୟ ବା ଧାର୍ମିକତା କହିଲେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଧାର୍ମିକତା କହିଲେ ଆମମାନଙ୍କ ସାକ୍ଷ୍ୟ ମଜବୁତ ରଖିବା କଥା ହାଲେଲୁୟା ଧାର୍ମିକତା ସାକ୍ଷ୍ୟକୁ ଦର୍ଶାଏ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ସାକ୍ଷ୍ୟ ମଜବୁତି ଥାଏ ସେମାନେ ଧାର୍ମିକ ବ୍ୟକ୍ତିରେ ଗଣନାକୁ ଆସିବେ ସେମାନେ ଏତିକି ମାତ୍ର ନୁହେଁ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଯଦି ଆଉ ଗଭୀରତାକୁ ଯିବା ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଧାର୍ମିକ ବ୍ୟକ୍ତି ଲବଣାକ୍ତ ହେଇକି ରହିବ ହାଲେଲୁୟା ନୂତନ ନିୟମକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ମାନେ ଆସୁଛୁ ଧାର୍ମିକ ବ୍ୟକ୍ତି ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଲବଣ ସହିତ ତୁଳନା କରାଯିବ ନ୍ୟାୟ କାହା ସହିତ କହିଲେ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଆଲୋକ ସହିତ ତୁଳନା କରାଯିବ ନୂତନ ନିୟମରେ ଆଲୋକ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ଲବଣ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ରହିବ ସେ ଧାର୍ମିକ ଏବଂ ନ୍ୟାୟବାନ ବ୍ୟକ୍ତି ଭାବରେ ଜୀବନ କାଟିବ ଆଜି କିନ୍ତୁ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନଙ୍କ ଠାରେ ଥିବା ପାଞ୍ଚ ପ୍ରକାର ଭୁଲ କଣ ମୁଁ କ୍ଲୁପ୍ତ ଭାବରେ କହିକି ଆଗକୁ ବଢିବି ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ ଫଳ ଯୋଉଟା ଖାରୁଆ ଫଳ ଫଳିଲେ ଭାବେ ଲେଖାଯାଇଛି ସେଥିପାଇଁ ତାହାଙ୍କର ଚାରିଆଡ଼ ବାଉଣ୍ଡ୍ରିକୁ ହଟାଯାଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟକୁ ଅନେକ ଅରଣ୍ୟ ଜୀବଜନ୍ତୁ ମାନେ ପ୍ରବେଶ କରିବେ ତୁମକୁ ଖାଇଯିବ ତୁମେ ବିନାଶ ହେବ ତୁମେ ଲୋପ ପାଇବ ଏତେ ଭୟାନକ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ଏତେ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ବହୁତ ଉଚ୍ଚତାକୁ ବଢିଯାଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ବହୁତ ଦୂର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବିସ୍ତାର ପାଇଯାଇଛି ଏ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ଭଳିଆ ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତା ହିଁ ନାହିଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇସ୍ରାଏଲ ଦେଶରେ କିନ୍ତୁ ସେହି ଦ୍ରାକ୍ଷାଲତାରୁ ସଦାପ୍ରଭୁ କହୁଅଛନ୍ତି ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ପ୍ରାଚୀରକୁ ମୁଁ କାଢିଦେବି ତୁମର ଚାରିଆଡ଼େ ଯୋଉ ସୁରକ୍ଷାର ବାଉଣ୍ଡ୍ରୀ ମୁଁ ଦେଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତା ହଟାଯିବ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ବାଉଣ୍ଡ୍ରୀ ହଟାଯିବ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ତୁମର ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛ ଯେତେ ସେତେ ଶୀଘ୍ର ତୁମେ ତଳକୁ ଖସିଯିବ ଯେତେ ଶୀଘ୍ର ତୁମେ ବହୁତ ଦୂର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବ୍ୟାପିଛ ସେତେ ଶୀଘ୍ର ତୁମେ ଛିଣ୍ଡିଯିବ ତୁମେ ଏତେ ଭୟାନକ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ କାରଣ କଣ ପ୍ରିୟବନ୍ଧ ସଦାପ୍ରଭୁ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦେଇଛନ୍ତି ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକଙ୍କୁ ସଦାପ୍ରଭୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ବୃଦ୍ଧି ହେବା ପାଇଁ ସହଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି ପ୍ରିୟବନ୍ଧ କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେହି ସଦାପ୍ରଭୁ କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ ତୁମର ସୁରକ୍ଷାକୁ କାଢିଦେବି ବର୍ତ୍ତମାନ କାରଣ କଣ କହିଲେ ତୁମଠାରେ ନ୍ୟାୟ ନାହିଁ ତୁମଠାରେ ଧାର୍ମିକତା ନାହିଁ ହାଲେଲୁୟା ନ୍ୟାୟ ଧାର୍ମିକତା ଯଦି ନାହିଁ
तुम्हार चारिड़े दिखाई सबकि काचरा लोक मान कर पांच प्रकार पाप कौन प्रियपद उपयुक्त भाव आलोचना करवा से ही अध्याय प्रियपद आठ पद रु तेईस पद पर्यंत पचर आपने पढ़े पुस्तक आठ पद रही आप दस तेईस पद पर्यंत देखिए पांच प्रकार पाप आपरेंगे तो ताद्वर आठ पद रु दस पद मध्य देखा प्रथम भूल प्रथम पापर अभिशाप कौन पाइले से देखिए मैंने अत्यधिक आशा कले लेखाचे प्रियपद अत्यधिक आशा कले से अत्यधिक लोभ से जीवन थे इसरा लोक मानक मध्य मात्र लेखा प्रियपद से गोटे गृह निर्माण करेंगे कि सब जगार गृह निर्माण करेंगे गोटे इंच जगह भी छाड़े ना से लोभी अटंती प्रियपद से गोटे घर जो बन प्रियपद गोटे इंच जगह भी छाड़े ना जिते जगह अच्छे सब जगार ही घर बनदेवे से लोभी यही प्रकार बाइबल वर्णना कले जगार अत्यधिक आशा प्रियपद बहुत रीत आशा कले इसरा लोक मैंने आज आम्भे मैंने अत्यधिक आशा अच्छी प्रियपद तृप्ति ना आज दिन आसने भी सन्तुष्ट नाम मान जीवन अत्यधिक जीवन आम मान कहीं कहले प्रियपद गोटे कुकुर को देख मे मैंने कुकुर को जब खाद्य देवा पेट जो भरी जाए कुकुर से जगह चली जाए जब कुकुटे गोटे कुकुड़ा को भी देखा कुकुड़ा को जिते भी खाद्य देवा से खाइला से स्थान से चली जाए जब गोटे गाय को भी देखा तार पेट जब भरी जाए से स्थान से चली जाए किंतु मनुष्य प्रियपद तार केवल के मो पेट भरी गला के मनुष्य जड़े मात्र ए मनुष्य जड़े छाड़ीदे जगत समस्त संतुष्ट जीवक जीवन काटते मनुष्य जड़क ठार संतुष्ट ना आज दिन में संपृक्ति ना आज दिन में जिते खाइले भी खाई जिते कले भी करने रोजगार कले भी करने जिते बढ़ले भी आ बढ़ाप जिते विस्तार विस्तार आज दिन में प्रतिदिन खाऊ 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 प्रियपद विश्राम दिन में भी प्रभु को उपस्थित छाड़ी चिकेन बिरयानी पार्टी बंधु बांधव खाइबा प्रियपद सब आज दिन मनुष्य जिते खाइले भी कल रात खाई चिकेन बिरयानी खाई मटन बिरयानी खाई अनेक प्रकार रुचिदायक खाद्य कल रात खाई कि सका जन जब डाक आज आम घर कुनुआ टे बोलदे छाड़ी खाला पर भी संतुष्ट अच्छे फेर संध्या भी आउ गोटे भाई आज घर कुरी गुड बढ़िया मत प्रशंसा मत लोक मैंने चाहू मत आदर मिलूचे मत सम्मान मिलूचे गाई कुकुर ठार भी हि नी कुर को ये खाई पल प्रिय बंधु भोग लगे पर्यटन तार दृष्टि भी कैर ना कि आम क्या करहागर गले देख लोक खाइबे खाबे टे मन खाई ना पारे ग्लास कहीं गाय कुकुर देखे खाई सारा नहीं आस घर के बेल बुड़े खाने बोल से नही मानदे से कहीं लगे ना संध्या के भावसे अधा घंटा पर कान खाइम से भावसे कि आंबे मान कान जिते खाऊ जिते आसुले दरकार मनुष्य केवल सब दुर्भाग्य जनक जीव जीवी जन अटे बाकी तमाम जीव जंतु देख तो जगत भी केवल आशा जीवी नुहते से माने कि मनुष्य को जिते देले भी बाइबल सदाम प्रियबंध इस्राएल लोक को जो प्रकार आशीर्वाद देले इस्राएल लोक को जो प्रकार नामकरण कले बाकी कौन सी गोष्ठी को से प्रकार आशीर्वाद दे ना द्राक्षालता कहले साधारण रहे प्रियबंध द्राक्षालतार फल पड़ सीमा किसी न था द्राक्षालता वृद्धि किसी सीमा न था आज आपण मत से नामकरण कर सदा प्रभु
କିନ୍ତୁ ଆମେମାନେ କ'ଣ କରୁଛୁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ସଦାପ୍ରଭୁ କହୁଛୁ ତୁମେ ଧାର୍ମିକତା ନ୍ୟାୟ ତୁମେ ମାନେ ଦିନ କାଟ ଏହି ପରମ ଚାହେଁ ତୁମ ଠାରୁ ଆଜି ଦିନରେ କିନ୍ତୁ ତା ବଦଳରେ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ଆମେମାନେ ଅତ୍ୟଧିକ ଆଶା ଜୀବି ହେଇଗଲା ଆମ ମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଯଦି ପ୍ରିୟ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଷୟକୁ ଦେଖିବା ଏଗାର ପଦରୁ ସତର ପଦ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଲେଖାଯାଏ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଗାର ପଦକୁ ପଢିବା ଟିକେ ସଦାପ୍ରଭୁ କାହିଁକି ତୁମେ ବିନାଶ କହିଲେ କହିଲେ ପ୍ରଥମ ଅତ୍ୟଧିକ ଆଶା ଥିବା ଲୋକମାନେ ତୁମର ପ୍ରାଚୀରକୁ ପକାଡ଼ିବି କହିଲେ ଦ୍ୱିତୀୟରେ କହୁଛନ୍ତି ଅଧିକ ମଧୁଆ ଲୋକମାନେ ତୁମେ ବିନାଶ ହେବ ତୁମେ ବିନାଶ ହେବ ତୁମେ ମାନେ କାହିଁକି ତୁମର ଚାରିଡ ମୋର ପ୍ରାଚୀର ରହିବ ନାହିଁ ମୋର ସୁରକ୍ଷା ତୁମ୍ଭ ପାଇଁ ରହିବ ନାହିଁ ମୋର ଅସ୍ତ ତୁମ୍ଭ ମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ରହିବ ନାହିଁ ମୋର ଦୃଷ୍ଟି ତୁମ୍ଭ ମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ରହିବ ନାହିଁ ମୁଁ ତୁମ୍ଭକୁ କାହିଁକି ରୋପିତ କଲି ମୋ କ୍ଷେତ ମଧ୍ୟରେ ମୋ ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ ମୋ ମଣ୍ଡଳୀରେ ମୋ ସନ୍ତାନ କାହିଁକି କଲି କହିଲେ ତୁମ୍ଭଠାରେ ନ୍ୟାୟ ଏବଂ ଧାର୍ମିକତା ମୁଁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଖୋଜୁଥିଲି କିନ୍ତୁ ନ୍ୟାୟ ଧାର୍ମିକତା ବଦଳରେ ଆଜି ମଧୁଆ ସ୍ୱଭାବ ଆଜି ଦିନରେ ଯେତେ ପିଇଲେ ବି ତୃପ୍ତି ନାହିଁ ମଣିଷଙ୍କ ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଜାଣିବା ପୂର୍ବରୁ ଯାହା ବି ପିଇଲା ଆମେ ମାନେ ଯାହା ବି ଖାଇଲା ଆମେ ମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଜାଣିଲା ପରେ ତା ଭୁଲ ଆମେ ମାନେ ଜାଣିସାରିଛୁ ତାହା ପିଇବା ଦ୍ୱାରା ତାହା ଖାଇବା ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରୁ ଆମେ ବିଚ୍ଛିନ୍ନ ଯଦି ଆମେ ମାନେ ଜାଣିଛୁ ତଥାପି ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ ମଦ ନିଶା ଭାଙ୍ଗ ଗୁଡାକୁ ଅନେକ ପ୍ରକାର ଦୁଷ୍କାର୍ଯ୍ୟ କ୍ରିୟା କାର୍ଯ୍ୟ ବା ଦୁଷ୍ଟ ଖାଦ୍ୟକୁ ଆମେ ମାନେ ଗ୍ରହଣ କରିକି ଆଜି ଦିନରେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ବାକ୍ୟ କହେ ଏମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ କଷ୍ଟ ଅଛି ଏମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ କଷ୍ଟ ଅଛି ଜାଗ୍ରତ ମଧ୍ୟ ଅନେକ ଅଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଜାଣିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ପିଇବା ସହିତ ନିଜେ ବି ମନଉଛନ୍ତି ଆଜି ଦିନରେ ନିଜେ ବି ମଦ ଭାଟି ଗୋଟେ ନିଜେ ବି ବିଡ଼ି ମନଉଛନ୍ତି ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ମୁଁ ସେଥିରେ ପଲି ଅନେକଙ୍କୁ ଦେଖେ ବିଡ଼ି ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଲାଗିଛି ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରେ ବିଡ଼ି ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଗୋଟେ ଦିନ ଥିଲା ସମସ୍ତେ ଛାଡ଼ିଥିଲେ କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଫେର ବିଡ଼ି ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଲାଗିଯାଇଛି ଖ୍ରୀଷ୍ଟୀୟ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଉତ୍ତମ କି ସବୁ କିଛି ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ମଦ ପିଇବା ଯେତେ ଖରାପ ମଦକୁ ବନେଇବା ତାଠାରୁ ଖରାପ ଅନ୍ୟ କିଛି ରୋଜଗାର ନାହିଁ ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସଦାପ୍ରଭୁ କହୁଛୁ ତୁମେ ଦ୍ରାକ୍ଷଲତା ଅଟ ତୁମେ ଆକାଶର ଉଚ୍ଚତାକୁ ତୁମେ ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲ ତୁମେ ଦେଶାନ୍ତର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବ୍ୟାପିଗଲ ତୁମେ ବହୁତ ମଜବୁତି ତୁମକୁ ମୁଁ କଲି କିନ୍ତୁ କାଳକ୍ରମେ ତୁମେ କଣ ହେଲା କହିଲେ ମୋର ପ୍ରାଚୀର ଭାଙ୍ଗିଦେଲି ମୋ କାରଣ କଣ ନା ତୁମଠାରେ ଧାର୍ମିକତା ନାହିଁ ତୁମଠାରେ ନ୍ୟାୟ ନଥିବାରୁ ତୁମର ପ୍ରାଚୀର ମୁଁ ଭାଙ୍ଗିଦେଲି କିନ୍ତୁ ଦେଖୁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ମଦ ପିଇବା ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ ଯେତେ କହିଲେ ବି ଅନେକ ଲୋକ ବୁଝୁନାହାନ୍ତି ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ଭାବୁଛନ୍ତି ଆମ ପଇସାରେ ଆମେ ପିଇଲୁ ଆଜ୍ଞା କାହିଁ ଗଲ କି ସ୍ତ୍ରୀ ନିଜ ସ୍ତ୍ରୀ ବି ମନେକର କାହିଁ ପିଇଲ ବାବା ଯଦି କହିଦେଲେ ତୋର କାହିଁ ଗଲା ତୋର ଘର ପଇସା ମୋର ପଇସା ତ ମୁଇଁ ପିଇଛେ ତ ମୁଇଁ ଖଟିଲି ମୁଇଁ ପିଇଲି କିନ୍ତୁ ବାଇବେଲ କହୁଛି ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ଆମ ମାନଙ୍କୁ ତୁମେ ଯଦି ଖଟିଲ ତୁମେ ପିଇବା ପାଇଁ ବାଇବେଲ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଛ ଆମ ମାନଙ୍କୁ ତମେ ବାଇବେଲ କହେ ଜାଗାରେ ତୁମ ପାଇଁ କଷ୍ଟ ଅଛି ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଏତିକି ନୁହେଁ ତଳକୁ ପଡିବେ ଆପଣ ମାନେ ପଚାରିବେ ମଧ୍ୟ ସେମାନଙ୍କୁ ଭୟାନକରୁ ଭୟାନକ କଷ୍ଟ ଅଛି ସେମାନଙ୍କ ଜୀବନରେ ଯୋଉ କଷ୍ଟ ଅସହ୍ୟ କଷ୍ଟ ସେମାନେ ଅନୁଭବ କରିବେ ଜୀବନରେ ଦୟାକରି ଯେଉଁମାନେ ମଦ ସିଗରେଟ ଗୁଟକା ଭାଙ୍ଗ ନିଶା ପ୍ରତି ଆସକ୍ତ ଧ୍ୟାନ ଦିଅନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ ଭାବୁଛନ୍ତି ମୁଁ ଗୁପ୍ତରେ ଖାଇଦଉଛି କେହି ଜାଣିନାହାନ୍ତି ଆପଣ ମଣିଷକୁ ଲୁଚେଇ ପାରିବେ ବାଳକକୁ ଲୁଚେଇ ପାରିବେ ନିଜ ପରିବାରକୁ ଲୁଚେଇ ପାରିବେ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଲୁଚେଇକି ଆପଣମାନେ ଯାଇପାରିବେ ନାହିଁ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦୃଷ୍ଟି ଅଛି ଆପଣମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଆପଣ ବିସ୍ତାର ହେବାର ଏକମାତ୍ର କାରଣ ସଦାପ୍ରଭୁଙ୍କର ହସ୍ତ ଥିବା ହେତୁ କିନ୍ତୁ ଜାଣି ରଖନ୍ତୁ ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ଇସ୍ରାଏଲ ଲୋକମାନେ କରିଥିବା ଦ୍ୱିତୀୟ ଭୁଲ ହେଉଛି ପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ଅତ୍ୟଧିକ ସେମାନେ ନିଶାପାନ କରିବା ତୃତୀୟ ବିଷୟ ଅଠର ଉଣେଇଶ ପଦକୁ ଯଦି ପଢିବେ ସେମାନେ ଅଧର୍ମ କାର୍ଯ୍ୟ ଅଧିକ କଲେ ଯେଉଁ କାମ ନ କରିବା କଥା ସେହି ପ୍ରକାର କାର୍ଯ୍ୟ ସେମାନେ ଅତ୍ୟଧିକ କଲେ ଏବଂ ଚତୁର୍ଥ ବିଶ୍ୱ ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ କୋଡ଼ିଏରୁ ବାଇଶ ପଦ ଯଦି ପଢିବା ମାନେ ସେ ସ୍ଥାନ ଲେଖାଯାଏ ସେମାନଙ୍କୁ ଯୋଉଟା ଇଚ୍ଛା ଲାଗିଲା ତାହା କଲେ ସେମାନେ ସେମାନଙ୍କ ହୃଦୟ ଯାହା ଚାହିଁଲା ତାହା ହିଁ କଲେ ସେମାନେ କେତେ ଭୟାନକ ପ୍ରିୟ ମଧ୍ୟ ବାକ୍ୟର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି ବନ୍ଧନ ବା ଗୋଟେ ନିୟମର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ ବିଶ୍ରାମ ଦିନ ଆସିବା ଇଚ୍ଛା ଲାଗିଲା ଆସ ଇଚ୍ଛା ଲାଗିଲା ନାହିଁ ଆଜି କେତେ ଲୋକ ନାହାନ୍ତି ସେ ପ୍ରକାର
वाक्य सुनिबा पे इच्छा लागिले सुन नचेत न के मते कहिबा पे अछि के मते कहिबा जे दिन रे किंतु बाइबल कहे जगर पे बद इस्राएल लोक माने मन इच्छा जीवन काटिले से पा निज को जोटा भलो लागिला सेटा ही प्रकृत से माने कहिबा आरंभ कर देले जोटा तांको मन कहिला ताहा ही राइट कहिबा आरंभ कर देले दार्थ प्रिय बद मु घुडा को देखे भी जदि बाघ कहले बाघ कहिबा को पड़िबो त माने से प्रकार स्वभाव से मान कर से माने जहां कहिबे ताहा ही राइट से माने जहां करिबे ताहा ही उत्तम अटे से प्रकार हे गेले से दिन इस्राएल लोक माने आज हम मान को भीतर केते लोक न हम प्रिय बद जी हमारी इच्छा अनुसार सब को परिवर्तन कर दबे माने जिंद न रे आप मन जो प्रकार चाहे आप हृदय जो प्रकार चाहे से प्रकार सब तरह में माने परिवर्तन करी चली जो प्रबंध एवं चतुर्थ पंचम विषय लेखा जाए प्रबंध लाच नियंति से माने हालेलुया केते भयानक प्रबंध लाच नेबा केते खराब विषय अटे लाच नेबा अर्थ प्रबंध खाली पैसा नेबा भाव चिंता पड़ माने खाली पैसा नेबा को लाच कहा जाए रविवार आपण को लगे रविवार आपण पे बात करू छथि कोन नेले आपण माने लांचन ले आपण मान आपण को जोटा न है तहा ने बा लांच अटे को बदे लांच कोला प्रमाण भावत टेबल तो जे पैसा देसन खाली ताके लांच करस एटा न है लांच कहले जोटा आपण को न है आपण ताहा को नेबा को लांच कहा जाय আজি আপন মানে গটে কাম করতে প্রেবদ তার প্রকৃত মূল্য 10 টাকা নেবা কথা কিন্তু যে 20 টাকা নেলে আপন লাঞ্চ নেলে আজি বিশ্রাম দিন প্রভুকর দিন অটে আপনকর রয়ে কিন্তু এই দিন আপন নেকি ব্যবহার করলে ব্যবসায় করলে রোজগার করলে বিজনেস করলে কাম করলে তারপর যেতে ভি রোজগার করলে এসব লাঞ্চ রাপ রূপর আপন দেইছত প্রেবদ দিগ এসব লাঞ্চ রূপর আপন দেইছত জানি কত আপন মানে लांच कहले आप मैंने भावते खाली अफिसर मानते आम विश्वास ना आज्ञा आम कहने टाटे के आणु टाटे नहीं आण तमें आर मुई प्रभु नु ही नहीं दूच प्रभु नु लाच नौ बाकी लोग तो लोक नु नौ थे आम प्रभु नु ने लोक आज इसरा लोक मैंने से प्रकार प्रेमत लाच नेबा व्यक्ति हेल्ले लाच नहीं कि कौन से रोजगार कले कह प्रेमत बाइबल कह स्पष्ट भाव से माने मन कर प्रबंध दस एकर प्रबंध जदि द्राक्षा क्षेत्र जदि रोपण करिवे से माने ताहाले प्रबंध 80 लीटर द्राक्षा रस पाइबे से दस एकर जमी चाष करिके देखंतु से पदक पद देखैबे आपण मानकु दस पद टिके पढंतु कारण दस माण द्राक्षा क्षेत्र रे एक मोहण द्राक्षा रस उत्पन्न हेबो आमेन हालेलुया दस मण द्राक्षा क्षेत्र एक मोहण द्राक्षा रस एक मोहण कहले प्रबंध अशी के जी को एक मोहण कहा जाए दस मण कहले दस एकर द्राक्षा क्षेत्र प्रबंध अशी के जी मात्र द्राक्षा रस आसब अर्थ इस्राएल लोक मान परिस्थिति केमी प्रियबंध कि दुर्भाग्य जनक प्रियबंध कितने खराब स्थिति से मान को प्रभु को वाक्य दर्शाई जगह रे कितने भयानक स्थिति देखो तो प्रभु दो अबे माने जान प्रभु दो सदा प्रभु इस्राएल को ठहर कौन चाहिए कहले धार्मिकता एवं न्याय को चाहिए हालेलुया किंतु इस्राएल को मान को ठहर धार्मिकता न्याय और बदल रे प्रभु दो इस्राएल को मान ठहर कौन अच्छी कहले अत्यधिक आशा अच्छी मधुवा स्वभाव से मान को भीतर अच्छी এবং তা সহিত প্রবদ অনেক অধর্ম কার্য সে মানক ভিতর আছে মন ইচ্ছার জীবন আছে লাঞ্চ নেবার স্বভাব সে মানক ভিতর আছে এই প্রকার পাঁচ প্রকার পাপ সে মানে করিবা দ্বারা প্রভু কহে তুম্ব পাই দণ্ড আছে তুম্ব পাই দণ্ড আছে প্রবদ সেতে পাই প্রেম আপে মানে কোন করিবা কহলে আপে মানে ধার্মিকতা এবং তা সহিত ন্যায়ের জীবন কাটিবা প্রবদ আপে মানে ধার্মিকতা কহলে কোন মিলাব মানক প্রবদ धार्मिकता जो मान को जीवन रहे प्रेमद से माने कष्ट को सही पारंती हालेलुया ताड़ना को सही पारंती प्रेमद दुख को सही पारंती से माने अभाव को सही पारंती धार्मिक लोक माने न्याय कहले प्रेमद अन्य को सहाय्य करिवार गुण था न्याय बांठारे हालेलुया बुझी पाले प्रभु धार्मिकता कोन था धार्मिक व्यक्ति केमिति चिनिबा माने
सहय कर से कष्ट सहब ताड़ना सहब अभाव सहब निंदा सहब अपमान सहब सब प्रकार सहब से प्रेम सहबार गुण प्रेम जहाँ थाए से अच्छे धार्मिक व्यक्ति गणना कसिब हालेलुया किंतु न्यायवान कहले प्रेम अन्य को साहाज्य निमंत निज हृदय व्याकुलता थाए अन्य को हस्त बढ़ाइबा पे व्याकुलता थाए प्रिय बंधु से कष्ट रचिना अभाव रचिना अनाथ रचि देखिब नाही जन व्यक्ति निकट आसा तार दुख को गुआारियाबंध धार्मिकता कहले प्रबंध सहबार गुण दरकार हालेलुया आम मान धार्मिकता जगह देख पुनर्वास जहन पंद्रह दिन फेर द्विपद को पढ़ी धार्मिकता न्याय मान पहले कौन कले माने धार्मिकता न्याय मान पार दिन देखो प्रिय बंधु जदि मोटे जे थाए जदि से फल पड़े ना तार कौन कराए कटा जीव प्रिय बंधु कौन कटा जीव प्रिय बंधु जदि फल न फले फल कि कटा जीवार अच्छी अर्थ प्रिय बंधु आंभ मान कि धार्मिकता न्यायवान जाओ आंभ मान कि कटा जीव आंभ मान जीवन जिते कटा जीव आंभ मैंने सही पार अच्छे मैंने आम मैंने भितर निजक संपूर्णता को लेकिन जीवार अच्छी कहीं कहले मो अनेक वर्ष पूर्व हाइद्राबाद मस गए ट्रेनिंग को जा हाइद्राबाद जिते भी छोट घर व्यक्त प्रबंध छत खाली ना रहे पनीपरिया छत से सब छत पलिथिन ढाली देवे खत बाटी भरी देवे सब प्रकार पनीपरिया से चाष करते मुझे जो रूम थी सामना रूम आंटी जो रोते हजबैंड भी ना डेथ होते छत द्राक्षलता गोटे लगे थे पूरा घर पूरा छाई सब आड़े तो बहुत सुंदर देखा जो भाविली आंटी को अनेक समय प्रश्न कल आंटी तुम घर बहुत एसी भाई लगुव बहुत कुल लगुव कहीं तुम घर पर तो खरा ही बाजुना कहीं द्राक्षलता जो लगे ना बहुत बढ़िया देखा जा कहली आंटी कहले हाँ बाबू बहुत बढ़िया अच्छी तो फल फले कि प्रश्न कले हाँ फले अल्प अल्प फले देखा जिते बड़ देखु से फल फले ना ये खाली देखा सुंदर जटे कि काटी कि पनीपरिया लगे चाहे कहले प्रिय बंधु किसी दिन गला आंटी जन को डाकिले व्यक्ति आसिक द्राक्षलता को काटवा बदल बर्तमान द्राक्षलतार सब डाल सब पत्र को काटुची बर्तमान गोटे कई नहीं बर्तमान दुई दिन पर देख ली से बर्तमान गोटे ठुटी बोली बर्तमान गोटे लोह मान अच्छे कि पत्र ही ना से लोहरे आंटी को प्रश्न कल आंटी कौन एत सौंदर्य गच्छ को कौन तुम ठुटी करदेल आम जो लाणुता दुश दुशे बर्तमान गच्छ गोटे भी पत्र नाइन किए न गोटे गोटे फुल अच्छे से फुल के छाड़ी देच बाकी सब पत्र के छोट छोट लह के सब सब काटिद तो आंटी के जो पचारे बाबू जन एग्रिकलचर अफिसर के डाकिले से कहले मैडम यहाँ द्राक्षलता फल फल पहले तुम एक प्रकार रखिले से फल फल ना काटवाक पड़ब काटिले से प्रचुर फल ना फल ना से कहले से काटिदेवी कहले प्रियबंध गोटे मस पर द्राक्षलता एत फल आरंभ कला मुझे गोटे मस डेढ़ मस रही भितर मुकला ही दस किलो अंगूर खाई तो आंटी घर मुकला खाई दस किलो अंगूर आत फल भावता किसी कटा न कले प्रियबंध द्राक्षलता द्वारा फल फले ना आज विश्वास जीवन किसी कटा जीवन अच्छा मान जीवन किसी कष्ट नार्मिक न्यायवान व्यक्ति हो पार ना आज दिन में
सुखर थाई कि समृद्धि थाई कि आशीर्वाद थाई कि आप जो धार्मिक व्यक्ति बा एक न्यायवान व्यक्ति हवा पे चाहिए केबे भी हेई पारिबे नाही आपन को वृद्धि को देखिबे आपन को विस्तार को देखिबे आपन को आनंद को देखिबे आपन सुख को देखिबे आपन केबे भी धार्मिक बा न्यायवान व्यक्ति हेई पारिबे नाही गोटे विश्वास धार्मिक हवाई गोटे विश्वास न्यायवान पहले किसी कटा जीवार अच्छे किसी कष्ट किसी समस्या किसी ताड़ना दे यात्रा कले जे प्रेम से व्यक्ति जो धार्मिक व्यक्ति हो पार गोटे न्यायवान व्यक्ति हो पार जदि प्रेम आंब मान कष्ट अनेक प्रकार आसे अनेक प्रकार समस्या आसे आंब मान जीवन समय बहुत हो प्रेम अनेक प्रकार आसे ये जगह मो पांच विषय कहबार कि समय ना प्रभु दास भी अच्छा आम मान मध्य कि जानू प्रिय बंधु कष्ट पांच प्रकार आस भगवान मध्य प्रथम मैंने पाप करवा द्वारा कष्ट आस भगवान जीवन पाप करवा द्वारा आम मान समस्या आसे जीवन जोटा कि दाऊद जीवन कष्ट आसला एवं संसद जीवन मृत्यु आसला कारण कौन कहले पाप करवा द्वारा से जीवन आसला किंतु प्रियबंधु द्वितीय विषय प्रिय आंभ मान नाम को उच्च को नापे कष्ट तारणा आंभ मान जीवन आंभ मान उन्नत स्थान को नवा निमंत जो आयुब जीवन कष्ट आसला आयुब पाप करवा द्वारा नुहे नाम पुनर्वार उन्नत स्थान को नवा निमंत अब्राहम को जीवन भी तुम एक मात्र संतान को बड़ी दे दियो कहले प्रिय बंधु ए कष्ट को आसे ताको जीवन रे काई कहले ताको नाम को कीर्ति करबा निमते हालेलुया तो सेई प्रकार प्रिय बंधु तृतीय रे देखिबा प्रिय बंधु आप माने आगामी दिन आसुतबा कष्ट सहीबा पे मते वर्तमान किछ कष्ट प्रभु दियंत अब मान को जीवन रे आगामी दिन रे आसुतबा परिस्थिति को सहीबा निमते काई कहले प्रेत पाउल काम माने भलो भाबर जानो प्रेरित पाउल को जीवन कष्ट थिला गुटे कंटादायक रोग ताको जीवन थिला पाउल गुटे दिन प्रभु ठारे प्रार्थना कले प्रभु मो जीवन रे काहे के गुटे कंटा बले गुटे रोग रे मत आक्रांत कला जे समय सुना प्रभु दैत उत्तर अटे पाउल जदि तुम मो शरीर रे ए कंटादायक रोग जदि न रहे ताले लोक मा तुम बाबू ख्रीष्ट कहिबे आज दिन रे द्वितीय रे आगामी दिन रे तुम्बे विश्वास रे दुर्बल हेछिबो देखो तो प्रबंध दुई प्रकार आंभ मान को आगामी दिन आस परिस्थिति निमंत प्रबंध प्रभु आगर दी था कि कष्ट मान को जो पाउल को लोक मैंने ख्रीट कही था पाउल गोटे रोग रही ना जो द्वितीय विश्व पाउल ही सुखी था आज दिन में आज के लोक ना प्रबंध गोटे रोग समय ओ रात दिन प्रभु रात दिन प्रभु रात दिन प्रभु एति नुहे आगे आम चर्च ना छाड़ू आज्ञा आम चर्च रही रही रात दिन चर्च रही रही प्रभु छाड़ी जीवा तो प्रभु छाड़ी गला पर रविवार भी बाकी दिन तो मैं रहूं ठीक है काम करो कि रविवार भी सोर पड़सी कष्ट दूरे गले लोक को रविवार भी तो मन पड़सी भाई कि देखो तो कष्ट प्रिय बंधु प्रभु कहीं दिखते कहले आगामी दिन में आसुवा परिस्थित सम्मुखीन हवा निम्ते पूर्व किसी कष्ट था हालेलुया पाउल को जो सही से कंटा दायक रोग रही ना पाउल सहित उन्नत स्थान को जाई ना हालेलुया आज आम मान जीवन में भी जब कष्ट आसे जब दुख आसे जब समस्या आसे अनुमति देवार अच्छा व्यवहार आम जीवन को कहीं कहले मो अत्यधिक धार्मिक व्यक्ति भी हालेलुया मो आगामी दिन आसुवा कष्ट ताड़ना सहबार व्यक्ति मत न्यायवान हमार अच्छे मत अन्य मान दुख रे छिड़ावर व्यक्ति हवा पहले आप दुख सहले तो अन्य दुख को बुझे आप न्याय बात के बदे दास प्रेबंध चतुर्थ देखा प्रभु महिमा निम्ते दुख भी आस आंभ मान जीवन एवं पंचम देखा आंभ मान जीवन किसी पर प्रभु कष्ट नहीं आसते हालेलुया किसी पर देवा निम्ते प्रभु कष्ट नहीं आसते आज कष्ट जो मैंने काटिबा समय सहिबे कटा जीव प्रिय बंधु आम मान को प्रभु कहते तुम्हें न काटिले फल काटवा को पड़ तुम मान को किसी कष्ट समस्या जो अच्छे जीवन भावत ना आम मान विनाश कर निम्ते यदि किसी अभाव आसी आम मान जीवन यहाँ आम मैंने प्रकार चली जावा भावत ना प्रिय बंधु
सबु किछि आम्भ मानको एक धार्मिक व्यक्ति एक न्यायवान व्यक्ति करिबा निमन्ते प्रभु आम्भ मानको जीवन रे अनुमति देथांति प्रिय बन्धु सेति पे प्रिय बन्धु प्रभु तर आम्भ विश्वस्ततर बढिबा गायके न जने गीत संहिता सह अन्य अध्याय को जदि छिबा 22 पद को पढिके शेष करिबा देखो तबे माने गीत संहिता सह अन्य 22 पद क्षमा करन्तु 76 पद गीत संहिता सह अन्य 67 ଦେଖୁପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ କଣ ଲେଖା ହେଇଛି ଦୁଃଖ ଗ୍ରସ୍ତ ହେବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ବିପଦରେ କଲି ବିପଦର କଲେ କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ବାକ୍ୟକୁ ମୁଁ କଣ କରୁଅଛି ପାଳନ କରୁଅଛି ହାଲେଲୁୟା ଦେଖୁପ୍ରିୟ ବନ୍ଧୁ ଆମମାନଙ୍କ ବିପଦ କଷ୍ଟ ନ ଆସିଲେ ବାକ୍ୟ କିଏ ମାନେ ବାଜିଦିନି ଯେ ମାନବା ବାକ୍ୟ ଅଭାବ ବା ଅନାହଟ ନବା ସମସ୍ୟା
कहले विगत दिन में पहुंचा आसवा कष्ट अभाव ताड़ना तो तुम वाक्य को मुझे पालन कल आज दिन में यदि से कष्ट मो जीवन न था न आसी था तुम वाक्य प्रति मोर मन रही न था आज दिन में जानु प्रिय बंधु आज दिन में आम मैंने प्रचुर पढ़ा पहले प्रिय बंधु बाइबल स्पष्ट भाव कहे तुम मान कटा जीव आज दिन में कष्ट आसी बाबा मान जीवन आज मन कर जीवन किसी रोग अच्छी किसी अभाव अच्छे किसी समस्या अच्छी किसी आप मान लज्जादायक परिस्थिति अच्छी भावत ना ये आपनाश पाई या आपण को प्रिय बंधु प्रभु सहित अत्यधिक फलिबा निमते गोटे धार्मिक न्यायवान करिबा निमते प्रभु आपण को गढ़ुअ विश्वास बढ़त हालेलुया प्रभु गढ़ुचंते मो मान प्रिय बंधु आज लोक मान हसुचंते मो मान को देखिके लोक मान हेड़ना करुचंते आज दिन रे जानि रखत आपण माने आपण मान को धार्मिक व्यक्ति करिबा मार्ग रे आपण अछंते हालेलुया आज प्रिय बंधु बाइबल कहे प्रिय बंधु इस्राएल लोक मान प्रिय बंधु पाप करिबा तो से मानकर प्राचीर काढ़ी देले सदा प्रभु आज आपण को मते प्रभु कहते तुम उत्तम द्राक्षालता अटे तुम्हें मान शाखा अट जे उत्तम फल फल चाहे कटा छिवा दिन आज आप धार्मिक व्यक्ति हे चाहते सदा प्रभु चाहे इस्राएल लोकठारे धार्मिक व्यक्ति न्यायवान व्यक्ति चाहिए कि सब प्रकार वृद्धि पाए कि कष्ट आसने सहबार गुण ना कष्ट आसने से नत हमारे गुण ना प्रभु ठार समर्पित हमार गुण ना प्रिय बंधु कि प्रभु ठार समर्पित हवा प्रचुर रीति प्रभु पढ़ा प्रिय बंधु ए विषय आज अनेक विषय अच्छे प्रिय बंधु कि समय ना प्रभु दास अच्छा आम समय देवा आज दिन में प्रभु सुनिश्चित भाव मुख दे अल्प किसी प्रभु वाक्य आम मान प्रभु नहीं आसवे तो प्रभु वाक्य को आशीर्वाद कर समय प्रभु दास।